तुम मुझे इतनी जल्दी गिराना चाहते हो? जाने दो भाई, लेकिन एक मिनट रुक। अगर तुम सहमत हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं, मगर पहले सवारी का मजा लो। भाई ये क्या कर रहे हो? मुझे छोड़ो, तुम्हें उड़ने का एहसास करवाना था। और वैसे तुम्हारे छोटे छोटे पंख कितने सुंदर हैं। कहां से खरीदे? ऑनलाइन सेल से। पंख? मेरे पास पंख नहीं है। छोड़ो मुझे राक्षस। राक्षस? सच में? तुम मुझसे बात कर रहे हो या अपनी किस्मत से? तुमने मुझे यहाँ क्यों लाया? बस पहाड़ पर हाथ